Pleasant good morning, all of you guys. How are you doing? All I hope that you will have well, you will have healthy, you will have safe, you will have happy. I am Dr. Arun. You are watching the essential knowledge for you. You are most welcome my YouTube channel. If you are new to our YouTube channel, if you haven't subscribed our YouTube channel yet, so guys, please kindly subscribe to our YouTube channel and kindly hit the bell icon button for watch more videos. So you can follow us on Instagram and you can follow us on Facebook page and you can follow Twitter page. सो गाइज आई हैव कम ए न्यू वीडियो गन गाइज। सो गाइज मैं आ चुका हूँ एक और वीडियो के साथ गाइज। सो गाइज मैं आप सभी के लिए एक और नया वीडियो लेकर आऊँगा। सो गाइज अगर आप हमारे इस यूट्यूब चैनल पर नए हैं, नए सब्सक्राइबर हैं, तो हमारे यूट्यूब चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर लें और साथ में जो बेल आइकन बटन है उसको प्लीज़ प्रेस करना भूलें गाइज, क्योंकि मैं यूट्यूब चैनल पर डेली में कोई ना कोई ऐसी वीडियो डालते रहता हूँ, लाइक मेडिसिन से रिलेटेड वीडियो डालते रहता हूँ, लाइक डिजीज से रिलेटेड वीडियो डालते रहता हूँ, लाइक सॉल्यूशन से रिलेटेड वीडियो डालते रहता हूँ गाइज, लाइक होम्योपैथिक मेडिसिन से रिलेटेड भी डालते रहता हूँ, लाइक एलोपैथिक मेडिसिन से रिलेटेड भी डालते रहता हूँ, लाइक आयुर्वेदिक मेडिसिन से रिलेटेड भी डालते रहता हूँ गाइस। कोशिश मेरी यही रहती है आप सभी के लिए ऐसे कंटेंट लाता रहूँ, ऐसी वीडियो लाता रहूँ। सो गाइस प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और साथ में जो बेल आइकन बटन है उसको प्लीज़ प्रेस करना। आज की वीडियो में डिस्कस करेंगे एडल पिकाना जर्मनी के एक ऐसे सीरीज़ के बारे में, लाइक एक ऐसे टॉनिक के बारे में जो कि आप सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा यूज़ हो सकता है, आप सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा लाभदायक हो सकता है गाइस, लाइक काफ़ी बेनिफिशियल हो सकता है, लाइक काफ़ी इफेक्टिव जो बात को टॉनिक हो सकता है गाइस वो। सो गाइस हम बात करेंगे एडल पिकाना जर्मनी कंपनी के सीरीज नंबर 85 न्यू-रीजन टॉनिक के बारे में, जो कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। सो आज की वीडियो में यही मैं डिस्कस करूंगा, आपको बताऊंगा किस डिजीज़ में सिरप को यूज़ किया जाता है, किन वजह से काम आता है और क्या आपको इसका रिजल्ट देखने को मिलेगा, लाइक कैसा इसका यूज़ आप कर सकते हैं, लाइक कैसे आपको यूज़ करना है, कैसे आपको लेना है, लाइक कितनी डोज आपको यूज़ करनी है, कितने ml आपको यूज़ करनी है, किसके साथ आपको यूज़ करना है, कितने टाइम आपको यूज़ करना है गाइस, लाइक कब तक आपको यूज़ करना है, कितने में आपको लेना है गाइस, लाइक कितनी MRP आपको अवेलेबल मिलेगा। सो इसमें क्या आपको इसमें अवेस्टेंस आपको रखना है, क्या आपको इसमें नहीं लेना है, किन कंडीशन आपको ये सिर्फ आपको यूज़ आपको नहीं करना है गाइस। सो गाइस इसकी कंप्लीट नॉलेज में आपको दूंगा। सो अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, वीडियो शेयर जरूर करें, चैनल पर नए चैनल को प्लीज़ शेयर जरूर करें, फॉरवर्ड जरूर करें गाइस। So guys, I hope you will like this video, so keep watching this video and keep sharing this video and keep spreading this video and do share this video everywhere and do spread this video everywhere. So guys चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं गाइज। So let's get start this video guys. So guys को बता दूं किस डिजीज़ में टॉनिक को यूज़ किया जाता है, लाइक किन वजह से काम आता है टॉनिक का। सो गाइज अगर मैं इसके यूज़ की बात करूँगा, जिसको काफ़ी डिजीज़ में इस टॉनिक को यूज़ किया जाता है, लाइक बहुत सारे काम आता है और काफ़ी अच्छा आपको इसका रिजल्ट देखने को मिलेगा। सो गाइस को बता दें इसके कुछ ऐसे क्रिटिकल यूज़, कुछ ऐसे स्पेसिफिक यूज़ जो कि आप सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा यूज़ हो लाइक आपके लिए, आपकी वाइफ के लिए, लाइक ये बात करूँ आपके जो है बात करूँ महिलाओं के लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल टॉनिक है, लाइक ये बात करूँ ये जो पुरुषों के लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल टॉनिक है। सो गाइस ये टॉनिक बात करूँ फिजिकली वीकनेस के लिए बहुत ही अच्छा टॉनिक, बात करूँ शारीरिक कमजोरी से आपको हो रही है गाइस, लाइक बात करूँ आपको जो है फिजिकली वीकनेस से आपको आ रही है गाइस, लाइक मेंटली वीकनेस जैसे आप करते हैं गाइस, लाइक मानसिक कमजोरी से आपको हो रही है, लाइक काफ़ी लंबे से आपको लाइक क्रॉनिक फिजिकल वीकनेस जैसा आपको हो रही है, लाइक बात करूँ मेंटल वीकनेस आपको क्रॉनिक है गाइस, बहुत ज़्यादा पुरानी है और वो बिल्कुल ठीक नहीं हो पा रही है गाइस, लाइक उसके लिए बहुत ही अच्छा टॉनिक है और इसका यूज़ आप कर सकते हैं गाइस। लाइक ये बात करूँ वीक मेमोरी के लिए बहुत ही अच्छा टॉनिक, बात को याददाश्त कमजोर जैसे हो जाती है, लाइक कोई भी जैसे काम करते रहते हैं वो भूल जाते हैं, लाइक कुछ भी जैसे कोई काम करने वाले होते हैं वही भूल जाते हैं गाइस, लाइक ये वीक मेमोरी के लिए बहुत ही अच्छा टॉनिक का रिजल्ट आपको इसका डेफिनेटली बहुत अच्छा आपको देखने को मिलेगा। लाइक ये बात करूँ गाइस कि जो एंग्जाइटी डिजीज के लिए बहुत ही अच्छा टॉनिक, बात को चिंता रोग के लिए बहुत ही अच्छा टॉनिक है इसे, लाइक एग्जॉस्ट फील जैसा आप करते हैं, थकावट जैसे महसूस आप करते हैं, लाइक ये बात करूँ बॉडी वीकनेस जैसा आपको रहेगा, लाइक बहुत ज़्यादा कमजोरी आपको रहती है शरीर में, बहुत काफ़ी बात करूँ वीकनेस आपको जो है क्रॉनिक है काफ़ी लंबे से आपको रहेगा, पुरानी है और वो बिल्कुल ठीक नहीं हो पा रहेगा, लाइक इस डिजीज के लिए काफ़ी अच्छा टॉनिक है। लाइक बात करूँ ब्रेन की वीकनेस के लिए बहुत ही अच्छा टॉनिक, जैसे बात करूँ आपके जो है आपका जो मस्तिष्क है, लाइक उसकी कमजोरी के लिए बहुत ही अच्छा टॉनिक है इसे। लाइक कई बार ऐसा होता है कि जैसे कोई भी आप काम करते रहते हैं, लाइक उस पर आप कंसंट्रेट आप नहीं कर पाते हैं, लाइक वो आप जो काम नहीं कर पाते हैं, लाइक किसी काम में आप मन नहीं लगा पाते हैं, लाइक ये बात को एक बात करूँ आपके जो है फिजिकल वीकनेस के लिए बहुत ही अच्छा टॉनिक है, लाइक मैं बात करूँ मेंटली वीकनेस के लिए बहुत ही अच्छा टॉनिक है ये, लाइक वीक मेमोरी के लिए काफ़ी अच्छा टॉनिक है, बात को आपकी जो याददाश्त है वो कमज़ोर हो चुकी है उसके लिए बहुत ही अच्छा टॉनिक है ये, लाइक एंग्जाइटी के लिए काफ़ी अच्छा टॉनिक, बात करूँ आपके जैसे चिंता जैसे आपको रहती है, लाइक काफ़ी लेवल से आपको है, लाइक उसके लिए बहुत ही अच्छा टॉनिक है ये, लाइक इस बात को इसको जो है इन डिजीज़ में सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाता है, बहुत से आपको जो है इसका रिजल्ट आपको देखने को मिलेगा। सो गाइस मैं बता दूं कैसा भी टॉनिक का यूज़ आप कर सकते हैं, कैसे आपको यूज़ करना है, कैसे आपको लेना है, कितने ml आपको यूज़ करना है, लाइक किसके साथ आपको यूज़ करना है, कितने टाइम आपको यूज़ करना है। सो
बस 5 से 10 ml आपको मेडिसिन आपको यूज़ करनी है। लाइक इसमें बात को आपको जो विद ल्यूक वार्म वाटर आपको यूज़ आप करना, हल्का निमाय पानी आपको इसमें यूज़ आप करना। लाइक बिफोर आपको यूज़ करना है, खाना खाने से आधे घंटे पहले आपको यूज़ करना है। लाइक इसे लेने का आधे घंटे तक आपको कुछ आपको नहीं खाना है गाइज। लाइक इसको पर डे आप जो पूरे दिन में इसको आप जो है 2 बार इसको यूज़ आप कर सकते हैं, 2 से 3 बार इसको यूज़ आप कर सकते हैं गाइज। लाइक अपनी वाइफ को भी इसको दे सकते हैं, काफ़ी अच्छा आपको इसका रिजल्ट देखने को मिलेगा। सो गाइस मैं बता दूँ ये जो सिरप है, ये टॉनिक जो है कितने मतलब आपको लेना है गाइस, कितने मतलब आपको जो है यूज़ आउट करना है गाइस। सो गाइस इसको बात करूँ जो 3 मंथ तक इसको जो यूज़ आप कर सकते हैं, 3 महीने तक इसको जो बराबर इसे यूज़ आप कर सकते हैं। लाइक अगर बात करूँ आप जो है मंथ में इन से डिस्चार्ज जैसा हो जाता है, लाइक बस फिजिकली वीकनेस जैसा आपको होती है, लाइक आपको मेंटली वीकनेस जैसा आपको होती है गाइस। लाइक वीक मेमोरी जैसे आपको होती है या याददाश्त कमजोर बहुत ज़्यादा आपको है गाइस। लाइक जैसे बात को आपको जब ब्रेन में वीकनेस जैसे आपको रहती थी, बात को आपके दिमागी कमजोरी जैसे आपको रहती थी गाइस। लाइक एंग्जाइटी जैसे आपको रहती थी, बात को चिंता जैसा आपको हो रहा था गाइस। लाइक अगर आप इन डिजीज से जब बात करो आप जब बाद में डिस्चार्ज आप हो जाते हैं, लाइक 1 महीने में अगर आपकी बीमारी ठीक हो जाती है गाइस, फिर इसका यूज़ आपको नहीं करना है गाइस। लाइक अगर आप मंथ में इन डिजीज से डिस्चार्ज नहीं हो पाते तब इसको 2 मंथ यूज़ आप कर सकते हैं, 3 मंथ इसको यूज़ आप कर सकते हैं गाइस। सो का रिजल्ट इसका आपको डेफिनेटली बहुत से आपको देखने को मिलेगा। सो गाइस मैं बता दूं ये जो टॉनिक है कितनी एमआरपी में आपको एवरेज मिलेगा, लाइक कहाँ से आपको एवरेज मिलेगा। सो गाइस पहले को बता दूं ये टॉनिक कितनी एमआरपी में आपको एवरेज मिलेगा। सो गाइस ये बात करूँ आपको 632 के अप्रोक्सीमेट आपका एवरेज मिलेगा, 632 के आसपास आपका एवरेज मिलेगा। थोड़ा एक्सपेंसिव है, थोड़ा बात करूँ महंगा आपको मिलेगा इसे, क्योंकि एक बात करूँ जो जर्मन कंपनी का है, एडल जर्मनी कंपनी का एक जो बात करूँ प्रोडक्ट का एक टॉनिक है ये। लाइक मैं आपको बता दूं कहाँ से आपको अवेलेबल मिलेगा। सो गाइस आपको होम्योपैथिक मेडिकल स्टोर से आपको अवेलेबल मिल जाएगा, होम्योपैथिक क्लिनिक से आपको अवेलेबल मिल जाएगा। सो इसका यूज़ करें। और सो गाइस मैं बता दूं क्या आपको इसमें एब्स्टेंस रखना, क्या आपको इसमें परहेज रखना, क्या आपको इसमें नहीं खाना, क्या आपको इसमें नहीं लेना गाइस। सो गाइस अगर मैं बात करूँ एब्स्टेंस की, अगर आपको परहेज की, तो परहेज गाइस आपको जो है लाइक एक्सेसिव स्पाइसी फूड बिल्कुल आपको यूज़ आपको नहीं करना है। लाइक बात करूँ ज़्यादा चटपटी चीज़ आपको जो है बिल्कुल आपको यूज़ आपको नहीं करनी है। लाइक ऑयली चीज़ आपको बिल्कुल आपको जो है नहीं लेनी है गाइस। लाइक बात करूँ जो बाहर के जो फास्ट फूड होते हैं, लाइक वो आपको बिल्कुल आपको जो नहीं खाने का। बता दूँ किन कंडीशन में कोई टॉनिक यूज़ नहीं करना है। लाइक बात करूँ अगर आप अल्कोहल जैसा यूज़ आप करें, लाइक तंबाकू जैसे यूज़ आप कर रहे हैं, लाइक स्मोकिंग जैसा आप करते हैं, लाइक कोई भी आप एडिक्टिव स्टफ से जैसे यूज़ आप कर रहे हैं, सो गाइस बिल्कुल आपको यूज़ आपको नहीं करना। अगर आप ये चीज़ अवॉइड कर सकते हो, लाइक इनको छोड़ सकते हैं गाइस, सो गाइस फिर इसका यूज़ आप कर सकते हैं गाइस, नहीं तो बिल्कुल आपको यूज़ नहीं करना है ये टॉनिक गाइस। सो गाइस मैंने इस मेडिसिन इस टॉनिक की आपको कंप्लीट नॉलेज दे देगा। सो ये जो वीडियो आप सभी के लिए बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव लाइक यूजफुल वीडियो गाइस, लाइक आपके लिए आपकी वाइफ के लिए बहुत ज़्यादा बात करूँ बेनिफिशियल वीडियो का। सो अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, वीडियो शेयर जरूर करें। चैनल पे नहीं है चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर लें और साथ में से बेल आइकन बटन है उसको प्लीज़ प्रेस करना भूलें, क्योंकि मैं यूट्यूब चैनल पर डेली में कोई ना कोई वीडियो डालते रहता हूँ गाइस। लाइक मेडिसिन से रिलेटिव भी डालते रहता हूँ, लाइक डिजीज से रिलेटिव भी डालते रहता हूँ, लाइक सॉल्यूशन से रिलेटिव भी डालते रहता हूँ गाइस। लाइक होम्योपैथिक मेडिसिन से रिलेटिव वीडियो डालते रहता हूँ, लाइक एलोपैथिक मेडिसिन से रिलेटिव वीडियो डालते रहता हूँ, लाइक आयुर्वेदिक मेडिसिन से रिलेटिव वीडियो डालते रहता हूँ गाइस। कोशिश मेरी यही रहती है कि मैं आप सभी के लिए ऐसे कंटेंट लाता रहूँ, ऐसी वीडियो लाता रहूँ गाइस। So guys, I hope you will like this video. So how do you like this video? You do comment below and keep sharing this video and keep spreading this video, and do share this video everywhere and do spread this video everywhere. So guys, please kindly subscribe to our YouTube channel and kindly hit the bell icon button for watch more videos. You can follow us on Instagram and you can follow us on Facebook page and you can follow our Twitter page. So keep yourself happy and keep yourself healthy and keep yourself safe. So until you start connecting with us, so see you in the next video. So thank guys and thanks for watching this video. तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। अपनी फैमिली का ध्यान रखें, अपने पेरेंट्स का ध्यान रखें, खुद का ध्यान रखें, खुश रहें, सुरक्षित रहें, स्वस्थ रहें। सो गाइस थैंक गाइस एंड थैंक्स फॉर वाचिंग दिस वीडियो।